अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, होप यू ऑल गाइस आर डूइंग वेल। रात के बज चुके हैं 12 और 12 बजते ही मुझे क्रेविंग स्टार्ट हो जाती हैं और मेरे भाई ने कुछ दिन पहले मुझे बोला था पास्ता के लिए। ओके गाइस, आई एम गोइंग टू कुक समथिंग फॉर माय ब्रदर बिकॉज ही जस्ट लव पास्ता बाय मी, सो आई एम गोइंग टू कुक अल्फ्रेडो। तो अभी मैं करूँगी अल्फ्रेडो को बॉयल। अभी पास्ता जो है हमारा वो हो जाएगा कुछ ही देर में बॉयल। देन जो है इसकी आग करेंगे तेज़ और ये कुछ ही देर में हो जाएगा बॉयल। देन मैंने कुछ चिकन की पीस ले लिए थे और उसको लंबा काट लिया था एंड अब मैं इसको मैरिनेट कर रही हूँ। और साथ मैंने जो है सॉस रेडी किया जिसमें चीज़ और क्रीम का यूज़ किया मैंने, और मशरूम्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं आप, ऑलिव यूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ही खूबसूरत जो है मैंने इसको कुक कर लिया था। थोड़ी सी सॉस कुक होने के बाद चिकन ऐड कर दिया था उसके अंदर और इट्स लुकिंग सो यम्मी। देन मुझे तसल्ली नहीं हुई थी और मैंने और चीज़ क्रश कर दी थी बिकॉज माई ब्रदर जस्ट लव चीज़ी फूड, सो आई ऐड लिटिल मोर। ओह वाओ, ये बहुत मज़े का था और इसका टेस्ट वाकई में बहुत मज़े का था। चलें सुनते हैं रिव्यूज़ अपने भाई से कैसे लगा उनको, और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइए कि आपको कैसे लगा। बाय बाय।